अभी हम शहरों से जो डिब्बाबंद तेल लाते हैं, आप जानते हैं उनमें तेल कम, मिलावट ज्यादा है, क्योंकि सरकार ने बड़ी कंपनियों को यह अधिकार दे रखा है कि वो पामोलिन तेल मिलाकर कोई भी तेल बेच सकते हैं। और पामोलिन तेल एक इतना खतरनाक तेल है जो शरीर में कभी पचता नहीं है, वो खून में जमा होता रहता है और वही हृदय घात का कारण बनता है। हम चाहते हैं गांव-गांव में शुद्ध तेल बने, सरसों का तेल बने, तिलहन का तेल बने, नारियल का तेल बने, कोल्हू उसके लिए लगे, घर घर में ये काम हो। और तेल का बाजार इस देश में 56,000 करोड़ रुपए का है, करोड़ों ग्रामीण वासियों को रोजगार इसमें मिल सकता है।